से। ये है LED बोर्ड और इसको रिपेयरिंग करवाने के लिए आप संपर्क कर सकते हैं मुकेश जी से। इसका संपर्क नंबर है 6200 पिक्चर बोर्ड हो या LED बोर्ड हो, किसी प्रकार का बोर्ड हो, यहाँ रिपेयरिंग किया जाता है। पर खुदाबाद नंबर 10। आप डिस्प्ले पे चल रहे हैं, देख रहे हैं, रिपेयरिंग हो रहा है।